हाँ बाबू, मुखिया हमें 5 रुपया देता है और कहता है उस डिब्बे में वोट डालो। हम डाल देते हैं। मुखिया आपको 5 रुपए देता और कहता है उस डब्बे में वोट डालो और आप डाल देते हैं? जी। यही तो बुरा करते हैं। 5 रुपए के लिए इतना बड़ा हक आप ना बेच देते? 5 रुपए में कितने दिन रोटी खा सकते हो? पूरे 3 दिन। और उसके बाद? इस बात का जवाब है किसी के पास? 3 दिन के आराम के लिए 3 साल तक आप लोग अपनी गर्दन उनके हाथ में दे देते हैं। आप लोगों को अपनी ताकत का अंदाजा नहीं। आपको पता नहीं एक कागज के टुकड़े को जिसे आप वोट कहते हैं, आप उससे क्या कर सकते हैं? आप चाहें तो इस शहर की म्युनिसिपैलिटी को बदल सकते हैं, इस देश की गवर्नमेंट को बदल सकते हैं और उन्हें मजबूर कर सकते हैं कि वो अपने वादे पूरे करें।